हिमालय भूभाग सहित सीमांत इलाकों में बर्फबारी व निचले हिस्सों में हल्की बूंदाबांदी होने से पर्यावरण व काश्तकारों के चेहरे खिल उठे हैं। वहीं तुंगनाथ घाटी के यात्रा पड़ावों पर भी जमकर बर्फबारी होने से मिनी स्विट्जरलैंड चोपता दुगलबिट्टा के मध्य यातायात बाधित हो गया है। घाटी में लगभग 3 दर्जन पर्यटकों के वाहन फंसे हुए हैं। यहां नए साल का जश्न मनाने के लिए हजारों की संख्या में सैलानी पहुंचे हुए हैं। बता दें कि मदमेश्वर, तुंगनाथ, चोपता, दुगलबिट्टा, विष्णुताल, मन्नाड़ी माई तीर्थ, देवरी ताल, वासुकी ताल, कार्तिक स्वामी तीर्थ, पांडव सवेरा, नंदी कुंड सहित सीमांत क्षेत्र बर्फबारी से लकतक हो गए हैं। केदार घाटी सहित विभिन्न सीमांत क्षेत्रों में बर्फबारी होने तथा निचले क्षेत्रों में हल्की बूंदाबांदी होने से पर्यावरणविदों व काश्तकारों के चेहरे खिल उठे हैं। मौसम के अनुकूल बर्फबारी होने से प्रकृति का नव श्रृंगार हुआ है, साथ ही काश्तकारों की फसलों में नई ऊर्जा का संचार हुआ है। हिमालय क्षेत्र बर्फबारी से लकदक होने के कारण काश्तकारों के चेहरे खिल उठे हैं तथा बर्फबारी होने से मौसम खुशनुमा बना है। ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फबारी होने से काश्तकारों की फसलों को नया जीवन मिला है। तुंगनाथ घाटी में बर्फबारी होने से मिनी स्विट्जरलैंड चोपता दुगलबिट्टा के मध्य यातायात बाधित हो गया है तथा तुंगनाथ घाटी के विभिन्न यात्रा पड़ावों पर सैलानियों के 3 दर्जन से अधिक वाहन फंसे हुए हैं। राजमार्ग व पुलिस प्रशासन की ओर से दुगलबिट्टा चोपता के मध्य यातायात बहाल करने के प्रयास किए जा रहे हैं। साथ ही बर्फबारी के कारण तुंगनाथ घाटी में फंसे पर्यटकों को सुरक्षित स्थानों तक पहुंचाया जा रहा है। जिलाधिकारी मनोज गोयल ने कहा कि नए साल का जश्न मनाने को लेकर भारी संख्या में पर्यटक पहुंच रहे हैं। पर्यटकों की सुरक्षा को लेकर पुलिस और वन विभाग को कहा गया है, साथ ही बर्फबारी से बंद मार्ग को खुलवाने के निर्देश दिए गए हैं। चोपता में जैसे कि सभी जानते हैं, नए साल पे बर्फबारी का आनंद उठाने के लिए काफ़ी पर्यटक आते हैं, तो इसमें फॉरेस्ट से और पुलिस विभाग से समन्वय स्थापित करते हुए ट्रैफिक की और यदि बर्फबारी हो जाती है तो सड़कें खुलवाने की PWD के माध्यम से इसमें व्यवस्था की जाती है, जो कि निर्देश दे दिए गए हैं सभी डिपार्टमेंट्स को। समय साक्षी के लिए रुद्रप्रयाग से अंकित चनभट की खास खबर। ओले ओले।